अरे बहुत परेशान है, इनका ले चलो डॉक्टर यहाँ सही कराई दे जाए, नहीं तो मुड़ा क्या हो गया इसको? ये खांसी बीमारी धैली से उड़ान खांसी हो गया यार। पकड़ इसको जल्दी चलो हॉस्पिटल ले चलो। चलो भैया इका के तिवारी के भर्ती खुटे हनम करे दी थन एकदम ले हैं? चलो। धनी हर बार गायब हो गई तो कहाँ हमसे हाँ, फिर कहाँ ढूंढेगा आदमी? सही बात है, लेके चलो इसको। तू कहाँ चल के बैठ नीचे उतर। भैया अब ला हम तू का पकड़ ली, तू हमें पकड़ो नहीं तो हम मुड़ जाई थे। तो पकड़ ले, सही पकड़े रहा। चलो वो तुझे कहा नहीं ना, हमारे हाथ पकड़ लिया सारा मुंह रोड पे ही। चल उठ, मैं डॉक्टर ने भर्ती कराई जब तक सही ना हुई। चलो सिंगल हमको छोड़ के कहाँ चला गया? रामलाल भाई कहाँ है? वह उनका अलग छोड़ जाए। हाँ यार इनका पकड़ो सही से, दू जने हाँ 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 चलो चलो, कोई नहीं पकड़ेंगे। भाई हमें अकेले पकड़ी तो हमें ये उठा लीजिए, कोई यार वार उड़ाई दी तो हेरत रह जियो। दू जन का ये पकड़ लिया, दू जन का कहा उठाई लिया, दू जन का पकड़ कर ले चलो। चलो पकड़े रहे हो सही। अरे ये तीनों जन का इधर खींच रहा, कहाँ उठाए लावा रे? मुझे लौटाई चलो खांसी क्या हो जाए, परेशान हमें तो उठ।